हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय फर्स्ट व्लॉग। गाइस, ये मेरा यूट्यूब पे पहला व्लॉग है, तो आप सबसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और शेयर करें। तो हम चलते हैं एक अपनी राइड पर। गाइस, सर्दी बहुत है यार, बहुत ठंड है। बहुत सर्दी है यार। ओ 80 पे मीटर चला गया। एटी फाइव। ये जी आ गए हम अपने शहर के कैंट में, मुल्तान के कैंट में।
ये तो रोड है यार पाकिस्तान के, बंदा करे तो करे क्या। इधर से ही निकाल ले भाई। रुक जा ए। ये सीढ़ी वाले भाई से हम रेस लगाते हुए आ जा भाई, आ जा आ जा आ जा आ जा आ जा, तुझे शूट देता हूँ, आ जा आ जा। नहीं आ रहा। यहाँ पे गाइस 80 का मीटर मार लिया हमने। ये तो बार बार 80 पे ऐसे जाती है जैसे सवाब का काम हो।
ठीक है गाइस, यहाँ पे हम आज का व्लॉग करते हैं एंड। अब सबसे एक बार फिर गुजारिश है कि मेरे यूट्यूब को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें